सांप का रेस। एक छोटे से गांव में चिंटू नाम का लड़का था। चिंटू हर समय अपने सांप के साथ खेला करता था। माँ, मिनी कार का रेस शुरू होने वाली है, मैं देख के आता हूं। ये कहते हुए चिंटू अपने सांप के साथ रेस देखने के लिए चला जाता है। मिनी कार का रेस देखकर चिंटू बहुत खुश हो जाता है। काश मेरे पास भी मिनी कार होता तो ये रेस जीत जाता, यह कहते हुए अफसोस करता है। रेस देखकर चिंटू और सांप आ रहे थे। हम दोनों के बीच रेस हो जाए। सांप और चिंटू के बीच रेस होती है। देखते ही देखते चिंटू रेस जीत जाता है। देखो, मैंने रेस जीत गया। मैं बहुत छोटा हूं, इसलिए तुम रेस जीत गए। अगर मेरा भाई होता तो तुम रेस हार जाते। तुम्हारा भाई कहाँ मिलेगा मुझे? सांप और चिंटू जंगल जाते हैं। अपने भाई को देखकर सांप उसके पास जाता है। भाई, मेरा दोस्त आया है। हाँ, बुलाओ उसे। चिंटू बड़े सांप के पास जाता है। भाई, ये तुमसे रेस करना चाहता है। बड़ा सांप और चिंटू के बीच रेस शुरू हो जाती है। देखते ही देखते बड़ा सांप रेस जीत जाता है। ये देखकर चिंटू हैरान हो जाता है। तुम बहुत तेज भागते हो, क्या तुम मिनी कार के रेस में भाग लोगे? मुझे वो रेस जीतना है। ठीक है। मिनी कार की रेस शुरू होने वाली थी। चिंटू अपने बड़े सांप के ऊपर सवार था। 1, 2, 3, गो। देखते ही देखते मिनी कार तेज भाग जाता है। ये देखकर चिंटू हैरान हो जाता है। क्या तुम तेज नहीं भाग सकते? तुम्हारी वजह से हम रेस हार गए। बड़ा सांप दुखी होते हुए अपने भाई के पास जाता है। मेरे छोटे भाई, मिनी कार की स्पीड बहुत तेज है। अगर मुझे रेस जीतना है तो मेरी वजन और बढ़ानी होगी। लेकिन ये कैसे हो सकता है? भाई, मैं आपके ऊपर आ जाऊं तो आपकी वजन बढ़ जाएगी। तू तो छोटा है, तेरी वजन कम है। बड़ा सांप अपने दोस्त के पास जाता है। तुम दोनों मेरे ऊपर आ जाओ। दोनों दोस्त बड़े सांप के ऊपर चढ़ जाते हैं। यह देखकर छोटा सांप खुश हो जाता है। बड़ा सांप चिंटू के पास जाता है। तीनों सांप को देखकर चिंटू हैरान हो जाता है। इस बार रेस में हम जीतेंगे। बड़ा सांप रेस के लिए तैयार था। 1, 2, 3, गो। देखते ही देखते बड़ा सांप रेस जीत जाता है। रेस जीतते ही चिंटू बहुत खुश हो जाता है। आज मेरा सपना पूरा हो गया है, तुम्हारी वजह से ये रेस जीत गया।